एक दोस्त ने अपने एक दूसरे दोस्त से कर्ज लिया और कर्ज लेने के बाद जो टाइम था वो पूरा हो गया अब पैसे उसने नहीं लौटाए बड़ी कोशिश की उसने कि भाई मेरी रकम वापस दे दें उसने नहीं दिया अब वो ये केस लेकर अदालत में चला गया और जज साहब से जाकर उसने कहा कि इसने मेरे पैसे देने और ये मेरी रकम नहीं लौटा रहा तो जज साहब ने कहा कि तुम्हारे पास तीस दिन हैं विद इन थर्टी डेज तुमने इसके पैसे वापस लौटाने हैं वरना फिर तुम्हारे खिलाफ फैसला हो जाएगा तो वो शख्स घर गया अब उसने क्या किया उसने सुबह से लेकर शाम तक दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिए एक दिन दो दिन तीन दिन सत्ताईस दिन हो गए तो दरूद पढ़ता रहा और इंतज़ार करता रहा पैसे तो थे नहीं तीसवें दिन अदालत में पेश होना था सत्ताईस दिन गुजर गए अट्ठाईसवीं रात आ गई खाब में उसको किसी ने आवाज़ दी कि घबराओ नहीं तुम्हारा कर्ज़ अदा हो जाएगा अगले दिन फिर दरुद पाक पढ़ता रहा अब नबी पाक की ख्वाब में जियारत हुई आका अली सात तशरीफ लाए फरमाए घबराओ नहीं तुम्हारा कर्ज़ अदा हो जाएगा तुम अली बिन ईसा वज़ीर के पास जाओ और उससे कहो वो तुम्हारा कर्ज अदा कर देगा अब जब सुबह उठा तो बहुत खुश कि नबी पाक की जीारत मुझे हो गई लेकिन फिर ख्याल आया कि मैं अगर वज़ीर साहब के पास गया और उन्होंने मुझसे कोई एविडेंस मांग लिया कोई प्रूफ मांगा कि मैं कैसे मान लूँ तुम्हें नबी पाक ने भेजा है तो इस बात पर तो मेरे पास कोई दलील नहीं है अब तीसवीं रात आ गई आखिरी रात है सुबह अदालत में जाना है दरुद पाक पढ़ते पढ़ते सो गया सरवर कायनात अली कायनतम ने ख्वाब में फिर करम फरमाया फरमाया अली बिन ईसा वज़ीर के पास जाओ वो तुम्हारा कर्ज़ अदा कर देगा कब हुजूर में चला तो जाता मगर अगर वो मुझसे ही कोई प्रूफ मांगता कोई एविडेंस मांगता तो मैं क्या जवाब देता प्यारे आका आकाली सात ने फरमाया कि ऐसा करो उसे ये कहना कि आपका एक राज है जो आप जानते हैं और रब जानता है और वो राज ये है कि आप रोज़ाना फजर के बाद पाँच हज़ार बार दरुद पाक पढ़ते हैं और जब तक दरुद पाक मुकम्मल नहीं होते आप किसी से बात नहीं करते अब जब सुबह उठा तो बहुत मुतमईन कि अब तो दलील भी आ गई है पहुँच गया सुबह सुबह अली बिन ईसा वज़ीर के पास उसका दरबार लगा हुआ है उसने पैगाम भिजवाया कि मैं अली बिन ईसा वज़ीर साहब से अकेले में मिलना चाहता हूँ पैगाम लाया हूँ दरबारी ने आकर पूछा वजीर साहब पूछ रहे हैं किसका पैगाम तो लाया हो कहा मैं नबी पाकरातम का पैगाम लाया फौरन वजीर साहब ने बुला लिया कहा फरमाइए क्या मुझे मेरे आकार इसरातुल ने कहा है कि आप मेरा कर्ज़ अदा कर दें मैं तीन हज़ार दीनार का मकरूज़ हूँ टुडे इज़ द लास्ट डे इन कोर्ट आज मुझे कोर्ट में पेश होना है अगर आज मैंने अपना कर्ज़ अदा ना किया तो मुझे जो है वो सज़ा हो सकती है अली भी न ईसा कहता है मैं बिल्कुल आपका कर्ज़ तो अदा कर सकता हूँ मगर मुझे कैसे पता चले कोई दलील है कोई प्रूफ है कि आपको नबी पाकली इसलम ने भेजा है कहता है हाँ खाली हाथ नहीं आया आकार ने दलील भी अता फरमाई है अच्छा बताइए क्या दलील है दलील यह है कि आपका एक राज है जो सिर्फ आप जानते हैं और आपका रब जानता है फाइव थाउजेंड टाइम्स डेली आप दरुद पाक पढ़ते हैं फजर के बाद और जब तक ये दरूद पूरे नहीं होते आप किसी से बात नहीं करते आप जरा पहले थोड़ी देर के लिए इमेजिन करें कि जो वजीर पांच हजार बार रोज दरूद पढ़ता होगा वह आशीके रसूल कैसा होगा उसकी तो लाटरी निकल आई ना वो तो खुशी से जूम उठा कहता मरहबा या रसूल अल्लाह मेरे दरूद पाक कबूल हो गए बहुत खुश अब अभी बैठे आप कमरे में गया वापस आया और तीन हज़ार नहीं नौ हज़ार दिनार लेकर आया कहते तीन हज़ार तो नबी पाक का हुक्म मरहबा या रसूल्ला तीन हज़ार और लीजिए आपने इतनी अच्छी खबर मुझे सुनाई इतना प्यारा ख्वाब सुनाया आपके कदम मेरे घर तक आए और तीन हज़ार मजीद ले जाइए इससे अपने बच्चों के लिए कोई कारोबार शुरू कीजिए और एक वादा भी कीजिए ज़िंदगी में आइंदा जब भी आपको कोई ज़रूरत पड़ेगी ना आप मेरे पास आएंगे मैं आपका भाई हूँ अब ये दीवाना बड़ा खुश होकर अदालत पहुँचा अच्छा एवरीबडी एक्सपेक्टिंग ओवर देयर सब ये सोच रहे थे कि ये इस्ते आज गिरफ्तार ही होना है क्योंकि था ही कुछ नहीं इसके पास पहले ही कह दिया था कि मैं कोलेप्स हो गया हूं अब अदालत में जाते ही इसने तीन हजार दिनार जज साहब को दे दिए कि साहब इसका मेरा कर्जा अदा कर दें मैं जो है वो अपने कर्जे से बरी होना चाहता हूं जज साहब जज साहब होते हैं उन्होंने कहा कर्जा तो अदा कर देंगे पहले बताओ पैसे लाए किधर से हो तुम तो कहते थे पैसे नहीं थे तुम्हारे पास इतनी बड़ी रकम कैसे इंतजाम की अब भरी अदालत में गोया उसने ज़बान हाल से ये कहा कि इतना दिया सरकार ने मुझको इतनी मेरी औकात नहीं ये तो कर्म है उनका वरना में तो ऐसी बात नहीं अब उसने भरी अदालत में पूरा वाक्य सुनाया कि मैंने तो कुछ नहीं किया आका ख्वाब में तशरीफ लाए मैं वजीर साहब के पास गया उन्होंने ये पैसे दिए सुनो उस जमाने के जज भी कैसे होते थे वो जज दौरान अदालत अपने कुर्सी से उठकर कमरे में चला गया थोड़ी देर बाद जज साहब वापस आए और तीन हजार दीनार उसके हाथ में देते हैं क्या सारा सवाब अली बिन ईसा ले जाएगा मैं भी तो आका का उम्मती हूं तुम्हारे कर्जा मैं अदा करता हूं अच्छा अब जिसने केस किया था अल्लाह क्या माहौल था क्या अंदाज था क्या दिल थे वो भी तो देख रहा है कहता है मैं भी तो आका का उम्मीद हूं रुके रुके जरा कागज कलम दीजिए बंदे को मैं कर्जा ही माफ कर देता हूं अच्छा कर्जा हो गया माफ अब जो तीन हजार जज साहब ने दिए थे वो बंदा कहता है जज साहब हूं वापस ले लो मेरा तो कर्जा ही अदा हो गया तो जज साहब कहते हैं जो पैसे आका के नाम पर निकाल दिए मैंने वापस नहीं लेने ये सारे तुम ही ले जाओ अब ये बारह हजार दीनार लेकर ये आशिक रसूल झूमता हुआ अपने घर पर जा रहा है ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों एक रात पहले एक सिंगल पैनी उसके पास नहीं है और अगले दिन बारह हजार दिनार हैं दुरुद पाक वो वजीफ़ा है जो दिल से पढ़ा जाए तो सुबहान अल्लाह ये मुसीबतों को टालने वाला वजीफ़ा है ये परेशानियों को दूर करने वाला वजीफ़ा है और ये मैं नहीं कह रहा खुद सरवर कायनत वसलाम की हदीस है जिसका मजमून है कि जो परेशानियों में हो जो मुसीबतों में हो उसको चाहिए कि मुझ पर दरूद पढ़े कि दरूद परेशानियों को ले जाता है मुसीबतों को ले जाता है एक शायर ने क्या खूब लिखा है और वाकई हक लिखा है हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहमद हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद तावीजे हर बला है सल्ले अला मुहम्मद